अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और क्या बोलती है पब्लिक? माशाल्लाह पीपीआर वैक्सीनेशन आर के गुड फार्म पे चालू है। वो हमारे भी बकरे और कुछ पलाई के बकरे आए हुए, उनको सबको एक साथ में पीपीआर वैक्सीनेशन दिया जा रहा है। तो इसी तरीके से पलाई पे केयर करेंगे और अल्लाह ने चाहा तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट भी देंगे। तो आप आपके बकरे पलाई पे बेच सकते हो। देखो हर तरीके से मतलब वैक्सीनेशन जो है रियली, और आपको हर चीज़ का प्रूफ दिया जाएगा। ट्रांसपेरेंसी जो होती है वो कस्टमरों के सामने एक नया मोटो है कि ट्रांसपेरेंसी। कस्टमरों को हर चीज़ का बताया जाएगा कि आपके बकरे ऐसे है वैसा हो रहा है पूरा। मतलब फॉर एग्जांपल 1 तारीख को आपकी पलाई ख़त्म हो रही है तो 25 तारीख को आप एक रिमाइंडर डाल देना, या आपके रिमाइंडर से पहले ही हमारा वीडियो आ जाएगा आपके पास कि आपके बकरे की डिटेल अभी 1 महीने के बाद में ये है, हाइट इतनी है, वज़न इतना है, दाद इतना है, टेम्परेचर इतना है, सब फला फला हर चीज़ में ट्रांसपेरेंसी रखी जाएगी। तो खस्सी और अंडू गोट की पलाई स्टार्ट हो चुकी है। पूरे पलाई पूरा वैक्सीनेशन भी करेंगे। चार्जेस के लिए जो भी और बहुत सारी डिटेल के लिए आप लोगों को मुझे कॉल करना पड़ेगा 7715075761 7715075761 पे, या व्हाट्सअप करें 8879861578। बस दुआ में याद रखना, अपने अम्मी अब्बा का ख्याल रखना, गरीबों की मदद करना भूलना नहीं, ज़रूरतमंद की मदद करना। अल्लाह हाफिज़।